मेरा नाम मलका है। मैं 29 साल की हूँ। जब मैं 18-20 साल की थी तब से मुझे सीज़नल एलर्जी थी। जब मैं घर से बाहर निकलती थी, मुझे फेस कवर करके बाहर निकलना पड़ता था, तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता था। जब मैं स्कूल कॉलेज जाती थी तब मुझे इतनी ज़्यादा दिक्कत आती थी, मुझे मतलब बार बार छींक के आना, मतलब ऐसी बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ता था। मैंने कई बार इधर उधर से दवाई भी ली, 2-3 डॉक्टरों से घर के पास से, लेकिन मुझे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता था। 2-3 दिन आराम रहता था, बाद में फिर मैं वैसे ही हो जाता था, मेरे को दिक्कत। एक दिन मैं घर में बहुत परेशान बैठी थी, फिर मैंने बैठे बैठे मेरा फ़ोन चलाया और गूगल खोल लिया। फिर मैंने सोचा कि मैं कोई ऐसा डॉक्टर देखती हूँ कि कौन सा है। तो फिर मैंने गूगल पे सर्च किया तो मेरे सामने डॉक्टर शारदा का नाम आया, तो मैं भी वहाँ पे पहुँच गई। जब मैंने वहाँ से फिर जाके मैम से बात की, मैम ने मुझे बताया कि आपको सीज़नल एलर्जी है, तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा कवर होने में। तो मैंने कहा चलो कोई बात नहीं मैम, आप मेरी मेडिसिन शुरू कर दो। 1 साल प्रॉपर मेडिसिन ली मैम की, तो मैं आज बिल्कुल आपके सामने फिट बैठी हूँ। अब मुझे बाहर जाने में, कहीं पे भी जाने में कोई भी दिक्कत महसूस नहीं होती है। जैसे बाहर जाते समय पहले मुझे फेस कवर करना पड़ता था, अब मुझे फेस कवर करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। ना मुझे कोई शिक्की आती है, ना मुझे जुकाम होता है, ना कभी मतलब सिर दर्द होता है। मैं आप सबको यही बताना चाहूँगी कि आप एक बार लुधियाना में मॉडल टाउन में शारदा आयुर्वेदिक हॉस्पिटल में एक बार ज़रूर विज़िट करें।